वीडियो हम स्टार्ट करें उससे पहले यह जानते हैं कि मणिपुर से यह कार किन हालातों से गुजरकर हमारे पास आई है। यहाँ में फट गया है, अभी इसको खोल के थोड़ा रिपेयर करेंगे और इसको खोलने के लिए पूरा बम्पर खोलना होगा। बोनेट पर टेंड है देखिए, और यहाँ में भी चोट लगा है इस जगह में, तो इसको खोलेंगे। अभी फ़िलहाल बम्पर खोलना होगा हम लोगों को। बम्पर खोल के बोनेट चेंज होगा, विंडशील्ड चेंज होगा इसका, विंडशील्ड और इस साइड का ग्लास, डोर ग्लास ये भी टूट चुका है। ये वाटर ग्लास भी पूरा टूट चुका है, डिकी ग्लास नहीं है, डिकी ग्लास लगाना होगा। और दरवाज़ा दो के बाद ग्लास चेंज करना है, बाकी कुछ छोटा मोटा ग्लास भी टूट चुका है, ग्लास आने गाइस देखिए, हम लोग का देसी तरीका ऐसा काटते हैं हम लोग केबल से। तो इस केबल से काटेंगे फ़िलहाल ग्लास को, तो देखिए कैसा काटते हैं हम लोग, लेकिन इसमें बहुत तकलीफ होता है। हमको अंदर में दे दिया, वो बहुत शियाल है। देना
ग्लास वगैरह करनी ग्लास